वीडियो को प्रोफेशनल और ट्रेंडिंग बनाने के लिए ऐसे साउंड इफेक्ट डालना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। तो आज मैं आपके लिए दो ऐसी वेबसाइट लेकर आया हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाली है। नंबर 1 है ये वेबसाइट। इस वेबसाइट में आपको हर एक सिचुएशन में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जिसे आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। नंबर 2 है ये वेबसाइट। इस वेबसाइट में आप कोई भी वर्ड या सेंटेंस लिखोगे तो उसके रिलेटेड आपको वीडियो ढूंढ के देगी जिसको आप अपने वीडियो में ऐड कर सकते हो और अपने वीडियो को प्रोफेशनल और ट्रेंडिंग बना सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही नई ट्रिक के लिए मुझे अभी फॉलो कर लेना।